10661 पवन एक्सप्रेस मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनस से चलकर वाराणसी गाजीपुर सिटी के रास्ते जयनगर को जाने वाली अपने निर्धारित समय से 1 घंटा की देरी से चल रही है। इसके यहाँ 10:35 पर प्लेटफॉर्म क्रमांक 8 पर पहुँचने की संभावना है। आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 11061 Pawan Express from Mumbai Lokmanya Tilak Terminus to Jayanagar via Varanasi Gazipur City is reported running late by 1 hour. It is expected to arrive here at 10 hours 35 minutes on platform number 8. Inconvenience caused is deeply regretted. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 22129 तुलसी एक्सप्रेस मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनस से चलकर प्रतापगढ़ सुल्तानपुर के रास्ते अयोध्या कैंप को जाने वाली अपने निर्धारित समय से 2 घंटे की देरी से चल रही है। इसके यहाँ 10:40 पर प्लेटफॉर्म क्रमांक 9 पर पहुँचने की संभावना है। आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 22129 Tulsi Express from Mumbai Lokmanya Tilak Terminus to Ayodhya Camp via Pratapgarh Sultanpur is reported running late by 2 hours. It is expected to arrive here at 10 hours 40 minutes on platform number 9. Inconvenience caused is deeply regretted. Thank you. रेलवे अनाउंसमेंट के माध्यम से विज्ञापन करें। कॉल करें 9144555567। कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1330 प्रयागराज